अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत से? उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको पता है कि सीज़न 2 स्टार्ट हो गया, 2025 आ गया और पिछले सीज़न में मैंने लिए थे चूज़े। लोमन के हैचरी से चूज़े लेके आया था और उसमें मेरे पास लाइट सूजे के भी चूज़े थे। और जो अब जो है मुर्गियों ने लाइट सूजे के अंडे दिए थे, तो मैंने कहा इस दफ़ा मैं अपनी हैचरी जो है या अपना बॉक्स जो है वो लगा के ये वाला एक्सपीरियंस भी करूँ और आपके साथ एक्सपीरियंस भी शेयर करूँ। तो जैसा कि आपने मेरी पिछली वीडियो में देखा होगा कि माशाल्लाह 15 अंडे मैंने रखे थे और 15 के 15 में से चूजे निकले और अनफॉर्चुनेटली एक चूजा जो है वो मर गया पानी में डूब के क्योंकि प्लेट मैंने ऊपर रखी हुई थी, तो वो चूजा निकला और वो पानी में गिर गया। तो उसके बाद जो है वो प्लेट मैंने फिर नीचे कर दी और कल रात को जो है वो तकरीबन सारे चूजे 14 के 14 जो है 14 चिक्स जो है वो निकल आए थे। पिछली वीडियो में अगर आपने देखना हो तो वो देखेगा। तो अब तकरीबन उनको 8 से 10 घंटे हो गए हैं। जो फर्स्ट चूजा निकला था उसको तकरीबन 12 24 घंटे तकरीबन हो गए हैं निकले हुए। तो अब खाना क्या देना है और क्या उनकी फर्स्ट डाइट होगी और किस तरीके से रखना है, तो वो मैं चलिए आपके साथ शेयर करता हूँ। अब ये देखें, सबसे पहले तो आपको मैं दिखा दूँ कि ये बॉक्स है हमारा हैचरी का। हैचरी है एक किस्म की छोटी सी हमारे पास जो है। तो इसमें मैंने अंडे किए हैं अपने रख के 21 दिन के लिए रखे थे और उसमें अगर आप देख रहे हो तो आपको अंदर चूज़े भी नज़र आ रहे होंगे। तो मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। सबसे पहले आपने देख लेना टेम्परेचर, जिस चीज़ को सबसे पहले मैंने आपसे डिस्कशन करनी है। जब चूज़े बन रहे थे और प्रोसेस में थे तो इसका टेम्परेचर 37.2 से लेकर 37.7 तक था। ठीक है। और अब चूँकि चूज़े निकल आए हैं और पहला दिन है चूज़ों को, तो मैंने इसका टेम्परेचर 35.5 से लेकर 36.0 पे रख दिया। अब देखें 36.0 जैसे हुआ तो बल्ब जो है अंदर का ऑफ हो गया और जैसे ये 35.5 से कम होगा तो बल्ब ऑन हो जाएगा। ठीक है। और यानी कि मैंने इस मशीन को पहले एज अ हैचरी के तौर पे चला रहा था और अभी मैंने इसको एज अ ब्रूडर के तौर पे इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है, क्योंकि मेरे पास दूसरी ब्रूडर की मशीन नहीं है अलग से। तो मैं अब इसको जो हूँ एज अ ब्रूडर यूज़ करूँगा। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ अंदर जो है फर्स्ट टाइम पे पानी वगैरह मैंने जो नीचे पानी की प्लेट्स जो थी पिछली वीडियो में आपने देखा वो मैंने निकाल के बाहर रख दी हैं, यानी कि मैंने हटा दिए, क्योंकि अब इन चूज़ों को जो है हमारे पास वो नहीं चाहिए, क्या नहीं चाहिए, नमी नहीं चाहिए। तो ये अब इसमें खुशक होंगे और इसी में ही खाएंगे पियेंगे। एक चीज़ का जो आपने सबसे इम्पोर्टेंट है और आपने उसका ध्यान सबसे ज़्यादा रखना है वो मैं आपको बता दूं। तकरीबन 10 से 12 घंटे के बाद आपने इनको पहली फर्स्ट डाइट देनी है अपने चूज़ों को। और फर्स्ट डाइट में क्या होना चाहिए, किस तरह देनी है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले जो आपने एक चीज़ देखनी है, मैंने अभी इनको नीम गर्म पानी जो है वो रख दी है चूज़ों को। ठीक है, ताकि पानी पिएँ। और दूसरा ये होता है कि जब आप देखेंगे कि अगर आपके जो चिक्स हैं वो इस तरह की पॉपअप करना शुरू हो गए, यानी कि बिठें करना शुरू हो गए, ये आप देख रहे होंगे ये इस तरह की ग्रीन सी, तो इसका मतलब है कि उनका मैदा वाश हो रहा है और मैदा उनका खाली हो रहा है। क्योंकि जब ये अंडे से निकलते हैं तो अंडे में जितना भी गंद वगैरह होता है, खून वगैरह जो चीज़ें होती हैं वो इनके मैदे में चली जाती हैं। ठीक है, उसको ये पी जाते हैं, तो वो फिर तकरीबन 1 दिन तक या 12 घंटे तक ये सर्वाइव करते हैं बगैर खाने के, बगैर पानी के। तो चूँकि इनको तकरीबन कुछ चीज़ों को जो है वो 14-15 घंटे हो गए, तो मैंने इनको जो फर्स्ट डाइट है अपनी जो दी है उसमें मैंने इनको पानी नीम गर्म रख दी है। और दूसरा मैंने 4 नंबर फीड जो है हमारे पास आती है, अगर आप ये देखें फीड मैं आपको दिखाऊं। सबसे पहले ये ब्लैक वाला चूज़ा निकला था मेरा कल माशाल्लाह, और सबसे ज़्यादा एक्टिव भी यही है। और ये भी पानी की प्लेट में गिर गया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये बच गया। अब फीड का मैं आपको बता दूं, फीड जो है वो आपने 4 नंबर बिल्कुल मैश फीड होगी। ठीक है, वो आपने देनी है, बिल्कुल बारीक फीड होती है। और आप इसमें देख रहे होंगे कि मैंने इसमें बाजरा भी इंक्लूड करवाया है, ताकि चूज़े जो हैं ये बाजरा भी इनटेक करें, क्योंकि बाजरा जो है वो देसी खुराक है और फीड जो है वो समझ लें आपकी एक किस्म की स्टेरॉइड होती है, जो कि आपके चिक्स जो होते हैं उनकी ग्रोथ में अमल करती है। लेकिन कुछ चूज़े जो हैं वो देखें, जैसे ये रात को बेचारे निकले हैं तकरीबन, बल्कि सुबह सुबह के टाइम निकले हैं तकरीबन सुबह 6 बजे के करीब, तो वो अभी तक बेसुध पड़े हुए हैं। तो जैसे जैसे इनका पोटा खाली होता जाएगा तो ये भी इस तरीके से एक्टिव होना शुरू हो जाएंगे। ठीक है, अब आप देख रहे हैं कि बल्ब मैंने एक कर दी है, पहले 2 लगे हुए थे, माँ वाला बल्ब मैंने उतार दिया, क्योंकि मुझे इतनी ज़्यादा टेम्परेचर इसमें करना नहीं है, क्योंकि टेम्परेचर बहुत ज़रूरी होता है। जब अंडे निकल रहे होते हैं
तो उस वीडियो में अगर आप देखें तो वहाँ पे टेम्परेचर जो 37 था और उसमें पानी की नमी ज़्यादा रखनी थी, क्योंकि अंडों को चूज़ों को जो है अंडे तोड़ के उसमें से निकलने में आसानी होती है जब वो अंडे का जो छिलका होता है नरम हो जाता है ना, तो उसमें। तो ये इनकी फ़र्स्ट डाइट है, ठीक है। और इंशाल्लाह डे बाय डे और डेली बेसिस पे मैं आपको इनकी जो है वो चीज़ें बताता रहूँगा। ये अभी सारे जो वाइट है मेरे पास चिक्स जो हैं ये लाइट सुसेक्स के हेरिटेज चिक्स हैं, ठीक है। जो मेरे पास मुर्गियाँ हैं, जिन भाइयों को अगर काफ़ी ज़्यादा भाइयों को मैंने अंडे भी सेल किए हैं अपनी लाइट सुसेक्स हेरिटेज जो मेरे पास हैंड्स हैं उनके। और ये मैंने ख़ुद भी तजुर्बा किया, मैंने कहा मैं फ़र्स्ट टाइम था मेरा, मैंने कहा मैं लगा के देखूं कि आया जो है इसका रिज़ल्ट मशीन का कैसा है। और मशीन मेरे पास मैनुअल थी, मैं हाथ से ही अंडों को जो है वो रोटेट करता था सुबह शाम 180 डिग्री पे। तो अल्हम्दुलिल्लाह 15 अंडे फर्टाइल थे और 15 के 15 चूज़े उसमें से अल्हम्दुलिल्लाह निकले हैं। तो मशीन का रिज़ल्ट बहुत अच्छा है। और बीच में 2 से 3 दफ़ा जो है वो बल्ब फ्यूज़ होने की वजह से टेम्परेचर जो है वो 20 डिग्री तक भी आया था। तो लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इसमें जो है वो आप देख रहे हैं कि चूज़े माशाल्लाह एक्टिव हैं और सारे के सारे 100% रेशो मेरी निकली है इसमें फर्टिलिटी की और चिक्स के निकलने की। ना कोई डेड इन शेल हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह फर्स्ट एक्सपीरियंस है मेरा और बहुत अच्छा रहा है। और ना ही अल्हम्दुलिल्लाह इसमें कोई इस तरह का कोई इशू है, यानी कि ना ही, क्योंकि अंडे जो हैं वो हेल्दी थे। तकरीबन 55 ग्राम से ऊपर का अंडा मैंने इसमें जो है वो हैचरी में अपनी लगाया था। तो अगर किसी भी भाई का कोई क्वेश्चन हो इस हवाले से, या इसके अंडे लेने हो आपने, या आपको ये चिक्स चाहिए हो लाइट्स यूज सकते, तो आप मेरे से रब्ता कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में जो है वो अपना नंबर, वैसे तो आप लोगों के पास सबके पास है, तो और इसके हवाले से अगर कोई अगर आपने अपने जो है चूज़े जो हैं वो इस तरीके से हैचरी में लगाने हैं या आपके पास भी मशीन है, तो वो भी आप मेरे से पूछ सकते हैं, तो मैं आपको उस पर भी गाइड कर दूंगा। तो इसी के साथ फिर मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह नेक्स्ट ब्लॉग में आपको डेली बाई डेली इसकी बताता रहूँगा कि क्या सूरत हाल है। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।